इस ट्रक पर लगे ट्रैम्पोलिन पर ये लोग मजे से कूद रहे हैं और ट्रक चल भी रहा है, लेकिन फिर भी ये लोग हर बार ट्रैम्पोलिन पर ही लैंड कर रहे हैं। पर कैसे? सिंपल इनर्टिया की वजह से। ट्रक के साथ साथ इनका शरीर भी उसी स्पीड से मूव कर रहा है, इसलिए ये ट्रैम्पोलिन से बाहर नहीं गिर रहे हैं। अब ध्यान से देखो, जैसे ये ट्रक आगे बढ़ रहा होता है, एक सोल्जर पीछे की तरह कूदता है और एकदम से जमीन पर खड़ा हो जाता है। फिर दूसरा भी वही करता है और बिना लड़खड़ाए लैंड हो जाता है। अब सवाल ये है कि ये मुमकिन कैसे हुआ? तो इसका जवाब है गैलीलियो की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। सोल्जर ट्रक के आगे बढ़ने की जितनी स्पीड है, उतनी ही स्पीड से उल्टी दिशा में दौड़कर कूदता है, तो ऐसे में दोनों की स्पीड कैंसिल हो जाती है और बाहर से देखने वालों को ऐसा लगता है जैसे वो बंदे एकदम सीधा जमीन पर ही खड़ा